फ्रेंड्स से देखिए 6202 बियरिंग पूरा ड्राई हो चुका है। अच्छा कवर निकाल लेंगे आपके सामने देखिए, आपको दिख रहा होगा पूरा ड्राई है। देखिए निकाल दिया इसका ये बियरिंग कवर, देखिए आपके सामने निकल रहा है। ये देखिए पूरा ड्राई है, ऐसे कर साउंड आ रही है। इसका स्लीपिंग अच्छा है। अगर फिर बेज को ब्लीचिंग करना तो पूरा स्लीपिंग निकालना पड़ेगा, बहुत काम होता है, टूट जाती है कनेक्शन से, इसलिए बड़ी मुश्किल से काला है कवर। देखिए आपको सामने थोड़ा बेंड भी सीधा करना पड़ेगा, बैठ जाएगा वैसे। ये देखिए पूरा ड्राई है। मेटल साउंड आ रहा है। थैंक यू। यदि आप कभी कैसी ग्रीसिंग करते हैं निकाल के तो कमेंट करके बताएं प्लीज़। हमारे मैकेनिक इसको ऐसे नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनसे निकलता नहीं कवर, ये स्लीपिंग निकालना पड़ता है, स्लीपिंग फिर ख़राब कर देते हैं, कनेक्शन टूट जाता है, ऐसे स्लीपिंग करना मुझे बड़े खाना। थैंक यू।